रमेश एक सीधा सादा लेकिन दिलचस्प इंसान था। अकेला रहता था, न कोई परिवार न कोई जीवन साथी, लेकिन उसका सबसे करीबी साथी था उसका पालतू कुत्ता ब्राउनी। एक दिन उसने पूरे मोहल्ले को चौंका दिया। ब्राउनी की शादी का कार्ड बांटा गया। बैंड बाजे से लेकर हलवे पूरी तक का इंतजाम था। दुल्हन भी एक खूबसूरत लेब्राडोर थी और बारात में सब नाचे। लोग हैरान थे, कोई हंसा, कोई ताने मारे। इतनी धूमधाम, वो भी कुत्ते की शादी। रमेश ने बस मुस्कुराकर कहा, कम से कम इसका तो घर बस गया। मेरी तो पूरी जिंदगी अकेलेपन में ही बीत गई। सबकी हंसी धीरे धीरे खामोशी में बदल गई। कभी कभी मजाक के पीछे भी जिंदगी की गहरी कसक होती है।